दोस्तों, इस लड़के ने एक वीडियो को देखा जहां पर चिड़िया के मुंह में दाना डालेंगे तो उसके पेट से बाहर आ जाता है। इस लड़के को आपकी तरह वीडियो पर यकीन नहीं होता है ये वीडियो रियल है या फेक। इसको चेक करने के लिए लड़का अपने घर पर पूरा सेटअप करने लगता है, लेकिन वीडियो आगे देखने से पहले पैसे से तो हर कोई प्यार करता है, लेकिन आज देखते हैं कौन कौन अपने माँ और पापा से प्यार करता है। जो अपने माँ और पापा से प्यार करता है वो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को एक लाइक कर देना। जरा हम भी तो देखें इस भारत देश में कितने को अपने माँ और पापा से प्यार करते हैं, और इस फोटो में आप सबसे ज्यादा किसे प्यार करते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। दोस्तों, ये तो सच में काम